कैसे इस लड़की ने एक गलती की वजह से अपनी नौकरी खो दी। हुआ कुछ ऐसा कि जब ये बीमार लड़की एक दूसरी लड़की से मदद मांगती है तो वो इसे धक्का मारकर नीचे गिरा देती है और तभी एक सिक्योरिटी गार्ड इस लड़की के पास आता है, जो देखता है कि इसके पर्स में बहुत सारे पैसे हैं। लेकिन इस बीच पीछे खड़ी वो लड़की इसे फंसाने के लिए फोटो खींच लेती है, जबकि ये गार्ड इस समय बहुत व्यस्त होता है क्योंकि ये इस लड़की को दवाई पिला रहा था। इसके बाद वो लड़की अपने साथ काम करने वाले एक लड़के के पास जाती है और उसे सिक्योरिटी गार्ड का फोटो दिखाकर बोलती है कि आज हम दोनों मिलकर इस गार्ड को बाहर निकलवा देंगे, जिसके लिए ये दोनों अपने मालकिन के पास जाते हैं और बताते हैं कि इस सिक्योरिटी गार्ड ने आपके पैसे चोरी किए हैं। लेकिन ये लड़की पहले से ही सारी सच्चाई जानती थी, इसलिए ये दोनों को अपनी कंपनी से बाहर निकाल देती है और साथ ही इस गार्ड के अच्छे कामों की वजह से ये लड़की इसे इनाम के तौर पर कुछ पैसे देती है। दोस्तों, जा कहां रहे हो, सब्सक्राइब तो कर लो।